एक दिन जंगल में एक भूखा भालू घूम रहा था। उसकी नाक में मिठास की खुशबू आई। सामने एक बड़े पेड़ पर शहद से भरा मधुमक्खी का छत्ता लटक रहा था। भालू के मुंह में पानी आ गया। उसने सोचा, थोड़ा सा शहद खा लूं, किसी को क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन जैसे ही उसने छत्ता तोड़ने के लिए पंजा मारा, भिन भिनाती हुई मधुमक्खियां झुंड बनाकर उस पर टूट पड़ी। भालू दर्द से कराहता हुआ भागा। पूरे शरीर पर डंक लगे हुए थे। नदी में कूदकर उसने खुद को बचाया। उसने दर्द में सोचा, थोड़े से शहद के लालच में मैंने खुद को ही मुसीबत में डाल लिया।